बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे मैंने गरी का गरगीता बना लिया है, उसको कद्दूकश किया है। मेरे पास एक पैकेट इलायची है, इसमें तकरीबन 7 से 8 इलायचियाँ हैं। ये मेरे पास दूध है, 7 से 8 केजी दूध है। इसको मैंने पहले से ही चूल्हे पे चढ़ा लिया था, बॉयल करने के लिए रख लिया था। साथ मैंने खीर वाले चावल लिए, इन चावलों को अच्छे से धो के वॉश करके मैंने पहले ही रख लिए। अब देखें दूध अच्छे से बॉयल हो रहा है। दूध को मैंने थोड़ा सा पकाया अच्छे से, जब 7 से कम हो गया तो इसमें मैंने चावल ऐड कर दिए थे। और अब मैंने कुछ और इसमें नारियल बादाम जो मेरे पास था ऐड कर लिया। माशाल्लाह ऐसी खीर बनेगी कि आप जैसे बाहर से खीर हम लेते हैं या फिर ख़ुद घर पे बनाते हैं तो इसमें खोया ऐड करते हैं, लेकिन ये मैं ऐसी खीर बनाने का तरीका बताऊंगी कि आपको बग़ैर खोए के खीर खोए जैसा टेस्ट देगी, क्योंकि जो इसके अंदर दूध है वही खोए का जायका देगा। तो गाढ़ा होने पर मैंने इसको इलायची डाल ली है। कुछ इलायची मैंने बारीक कर ली थी, हाफ़ ऑफ कर ली थी, या इनके टुकड़े 4-4 कर लिए, तो इसमें ऐड कर ली। इसकी बहुत अच्छी खुशबू आएगी इसमें से। और दूध हमारा पक के इतना पक चुका है ना कि ख़ुद ही हमारा जो खीर है ना वो खोए का कलर देगी। बहुत ही माशाल्लाह शानदार खीर बनने वाली है, तो आप भी ज़रूर एक बार बना के ट्राई कीजिएगा। तो मैं इसको अच्छे से बॉयल दिलवा रही हूँ। इसी तरह आपने वक्फे से चमचा हिलाते रहना है, चमचा नहीं छोड़ना, क्योंकि इस स्टेज पर आकर अक्सर खीर के नीचे अपने बर्तन में लगने की इम्कान होते हैं, तो फिर इसलिए ख़तरा होता है कि खीर में स्मेल आ जाती है। जब बर्तन के नीचे कोई जल चीज़ लग जाए ना तो फिर सारी खीर में ही स्मोकी स्मेल आने लग जाती है। तो खीर माशाल्लाह बहुत ध्यान से बनानी चाहिए। तो इसलिए मैंने अपने बिल्कुल चमचा इसके अंदर ही रखा हुआ है। और दूध बहुत ज़्यादा अपने जोश में है, क्योंकि काफ़ी सारा पक चुका है, और इसके अंदर चावल भी मैंने ऐड कर लिए हैं। तो माशाल्लाह अब देखें मैंने खोया नहीं ऐड किया, सिंपल तरीके से बनाई है, बहुत ही कम कॉस्ट में, बहुत ही कम ख़र्चे में, बहुत ही मज़ेदार लजीज टेस्टी खीर बनकर तैयार है। अब आपके पास जो कुछ हो, बादाम पिस्ता गरीब जो कुछ है आपके पास, वो सब इस पे ऐड करके नोश कीजिए। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। और माशाल्लाह आप देख सकते हैं मेरे अल्लाह की शान, कितनी मज़े की खीर बन के तैयार है। तो आप भी इसको इसी तरह बना सकते हैं, बहुत ही कम ख़र्चे में, बहुत ही मज़ेदार खीर। इसमें ना तो हमने बाहर से कोई बेकरी से ली हुई चीज़ें ऐड की हैं, कुछ भी ऐड नहीं किया, सिंपल तरीके से कम ख़र्चे में घर में ही वो चीज़ें जस्ट अवेलेबल हैं। इंशाल्लाह देखें कितनी मज़े की हमारी खीर बनकर तैयार।